गाइस देखिए, बहुत टाइम हो गए हैं। अब मेरी दोपहर खिड़ी में थोड़े से बीज बनने के लिए तैयार हो गए हैं। देखिए ये सारे ही खिल गए हैं, एकदम सूख जाते हैं जब इनका मौसम ख़त्म हो जाता है। देखिए हर तरफ से अब हरियाली ही हो रही है। और देखिए ये देखिए बीच बीच में से सारे हरा हो रहा है। ये देखिए सब भर गए हैं। ये वो कलर है जो कॉमन डार्क मजेंटा कलर होता है ना, वो कलर आ गया है इसमें पूरा। और इसमें सारे कलर आ रहे हैं। देखिए अगर नज़र आ रहा है, वाइट है, पिंक है, ऑरेंज है, सब कलर आ रहे हैं इसमें। और